दोस्तों यहाँ पे ये फौजी इस लड़की के पैसे चुरा लेता है। उसे ये सब करते एक लड़का देख लेता है। वो लड़का उस लड़की को रोकता है और कहता है कि उस फौजी ने आपके पैसे चोरी कर लिए। वो लड़की अपना पर्स चेक करती है तो उसे उसमें पैसे नहीं मिलते और वो दोनों उसका पीछा करने लगते हैं। थोड़ी देर बाद वो फौजी उन्हें मिल जाता है और वो उसे पकड़ लेते हैं। वो लड़का उससे कहता है कि एक फौजी होते हुए तुम ये सब काम कर रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आती। और वो लड़का पुलिस को कॉल करने लगता है। वो फौजी उस लड़के को कॉल करने से रोकता है और कहता है कि आपको अगर सच्चाई पता चलेगी तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। सच्चाई जानने से पहले आप इंडियन आर्मी के लिए एक लाइक कर दीजिए। उसके बाद वो फौजी एक लड़के को बुलाता है और कहता है कि ये पैसे इसके हैं जो इस लड़की ने चुरा लिए थे।